आ रही हूँ। आ रहा है ना, ऐसा होता है। हाँ यहाँ कट रहा है पूरा, देखो पूरा आ जाएगा। ऊपर दिखा दो चारों तरफ नदी, चारों तरफ दिखा दो। तो फोन आ गया ना, रोक दी गई। चलो अब चलो यहाँ से। चौड़ा रास्ता, नदी बह रही है। कम पानी है, यहाँ ज़्यादा है क्योंकि वो जो है इधर पानी इधर आएगा, इधर मौसम हुआ उसको